का टूर करने जा रहे हैं। आपको वीडियो में बना के दिखाएंगे, तो वीडियो को आखिर तक देखो और वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो चलिए चलते हैं, अभी हम आपको बुर्ज खलीफा का व्यू भी दिखाते हैं और यहाँ पे कौन कौन लोग रहते हैं वो भी हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इधर पूरा जो बड़ा वाला वॉलेट वाला लोग है ना, वही वो लोग रहते हैं। तो आप देखो इधर बिल्डिंग वगैरह सब देखो, इधर लोग इतना बड़ा बड़ा बिल्डिंग बनाते हैं, इनका सोच बड़ा है सोच। हमारे लोग बस ही घर बना के रहते हैं, बोलते हैं क्या करना है ये करना है, बस टेंशन नहीं लेना है। लेकिन इनका देखो अभी वो बिल्डिंग बनाया हुआ है, हर बिल्डिंग का रेंट उनको लाखों करोड़ों रुपया देता होगा। हम लोगों को हमारे लोगों को वैल्यू ही नहीं पता किसी चीज़ों की, बस वैसे ही ज़मीनें सब खाली पड़े हुए, ये लोग रह रहे लड़ रहे हैं, बस दस बटे है। और ये लोग देख, इनकी सोच देख। साथ है मैं आया हूँ, भाई आया है साथ में, सादिक भाई है। हाय हेलो नोट रखे। अब आप आगे देखिए, सुनो बिल्डिंग उसको टेस्ट आला दे दल द रोडो ना दून सफाई ताकत बिल्डिंग बोराक रेस्टोरेंट है वो सामने, जो इंस्टाग्राम सेलिब्रिटी है ना, उसका स्क्रीन लगा हुआ है, नीचे उसका रेस्टोरेंट है तो बहुत एक्सपेंसिव। वो सामने दुबई मॉल है और ये तुर्किश होटल है बोराक। तो मैं खुद भी बुर्ज खलीफा पहली बार देख रहा हूँ। 4 साल हो गए दुबई में काम कर रहे थे, बिजनेस पे थे, अभी पहली बार दुबई बुर्ज खलीफा देख रहा हूँ इतने नज़दीक से। अभी सामने पता नहीं कैसे चीज़, पहला एक्सप्रेशन क्या होगा देखते हैं। ओह, this is amazing building. Can you see guys? तो कमाल का व्यू है, इतना भीड़ है, लोग आए हुए। ये देखिए वाह, ये पूरा वाटर फाउंटेन है, यहाँ पे पूरा लोग जमा है। ये देखिए विजिटर्स आए हुए, लोग विजिट करने के लिए हैं। वाह वाह, कमाल का व्यू। ये भी वाटर फाउंटेन दूसरा साइड व्यू है। ये पूरा टूरिस्ट है, देखो जितने लोग आए हुए हैं, ये हर दिन यार फैमिलीज, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, हमारे तरह ये बैचलर भी आए हुए। इसके स्पीकर यहाँ पे लगे हुए हैं, देखो ये वॉल्यूम ऑडियो स्पीकर है। वो देखो तेरे खैर, कमाल गए जबरदस्त वाटर फाउंटेन। ये
दोस्तों वाटर फाउंटेन इधर बना हुआ है, ये पानी में नहीं, इधर नीचे ये वाटर फाउंटेन बना हुआ है। ये उसका मेन इधर से इसके स्पीकर यहाँ पे लगे हुए हैं, ये वॉल्यूम ऑडियो स्पीकर है। वो देखो तेरे खैर ये आजकल तस्वीर है कि वीडियो जोड़ वीडियो है के जर तो जिम्मेदारी आगा दस्ते खत्म कमाल गए जबरदस्त वाटर फाउंटेन। 30 मिनट बाद इसका LED शो शुरू होता है, शायद 30 मिनट होने वाले हैं, हो सकता है अभी LED इसके स्पीकर यहाँ पे लगे हुए हैं, ये वॉल्यूम ऑडियो स्पीकर है, सारे कॉर्नर में लोग इंतजार है। वो देखो तेरे खैर ये भी वाटर फाउंटेन स्टार्ट हो गया। कमाल गए जबरदस्त वाटर इसके स्पीकर यहाँ पे लगे हुए हैं, देखो ये वॉल्यूम ऑडियो स्पीकर है। खत्म 2 मिनट। वंडरफुल, कमाल की लाइटिंग थी वाह। ये अभी फिर से लाइटिंग शुरू हो गई, प्योर लाइटिंग। कहाँ पे
दोस्तों इसके सेकंड एंगल है जो बिल्कुल बुर्ज खलीफा के साथ क्लोज। यहाँ तो और भी ऊंचा नज़र आ रहा है। ये देखेंगे यहाँ से स्टार्ट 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 सर उल्टा हो बिल्कुल एंड तक। ये देखो टूरिस्ट अट्रैक्शन हो तो इसकी जैसे कमाल के अट्रैक्शन है। वाटर फाउंटेन जो LED लाइटिंग होती है, साउंड प्ले, बहुत ज़्यादा लोग आते हैं। ये देखो टूरिस्ट भरा हुआ एरिया।